आउ मासे परे होइतांता झियर बाहागर हेले झियो बाहागर पई रखा जाइथिबा सबु जिनिसपत्र नियारे पुड़ी पाउंस होइगला। एबे झियो बाहागर केमिति हेबो सही चिंतारे परिपार लोक। गंजाम जिला पुरुषोत्तमपुर थाना अंतर्गत सुनाथर गाँव होइथिबा अग्निकांड खाली सबुकिछि जाळीपोड़ी नष्ट करिदेनी बरं माटीरे मिशेई देछि अनेक स्वप्न। कहा झियो बाहागर पई जिनिस पोड़िछि तो आउ कहार वर्षकर आहार। आज सकाळु गाँर नुआ साहिरे कोनोसी कारणवशत जनक घरे निया लागि जाइतिला परे एहा गोटिएरु आउ गोटे घरकु व्यापिथिला। एमिति प्राय 30 रु अधिक घरे निया लागि जाइतिला। आपण देखुचंती से निया लागिबा समयर चित्र। अधिकांश चाळ छपर घर होइतिबारु अति कम समय मध्यरे निया व्यापी जाइतिला। लोके निया लिभाइबाकु समय भी पाइ नथिले। खबर पाई पुरुषोत्तमपुर अग्निशम विभाग दुईटी गाड़ी निया को आयत्त करने चेष्टा करथिला। प्राय 1.5 घंटा मध्यरे निया को आयत्त मध्य करा जाइतिला। किंतु अग्निकांडर प्रकृत कारण कौन एबे भी ताहा स्पष्ट होई नाही। अधिक आलोचना करने आम सहित सीधा सड़क आलोक साहू जोड़ी। आलोक जो निया लगी तार कारण हुए तो जना पड़ी ना किंतु यार भितर यह निया अनेक स्वप्न भांगी देछि बोली कहजिबो कि निश्चित भाव स्वास्तिका देखु आज सकाळु जो भली भाव घटना घटी सुनाथर जो गाँ रही यही गाँव जो परिवार जो स्वप्नर घर मध्य पोड़ी नष्ट हो जाए। आपड़ देखिपे यही जो घर रही यही घर प्रथम विप्र सेठी यही जो घर मालिक जी रही विप्र सेठी रही विप्र सेठी से सकाळु आज पोखरी की जाउथुबा समय यही जो घर प्रथम निया लगी धीरे धीरे करी गाँव समस्त घर रे निया लगी पाखापाखि 26 रु 27 घर निया लगी। किंतु गोटे कथा देखो ये जो विप्र सेठी जी रही आसंता मसरे झीर बाहागर करार 4 झील विप्र सेठी 4 झील रही से गोटे झीवर बाहागर प्रस्तुत होते गोटी गोटी करी विभिन्न सामग्री जो बह जो सामग्री दरकार ताहा साउंटी रखी। किंतु देखो जेहेतु माने बहु गरीब श्रेणीर लोक जितेबाला टंका किछि मिले से समय किछि ना किछि सामग्री किणी आनी रखि थांती। आसंता मासरे झीर बाहागर करिवे बोली बापा माँ भी बहुत स्वप्न देखिथिले किंतु एबे वर्तमान सबु पोड़ी पाउंस हो जाइछि अंगार हो जाइछि। आम सहित अछंती विप्र सेठी जी अछंती ताको सहित कथा बा कोन कहबे बापा झीर बाहागर केबे हबार थिला केमिति ए जो कोन कोन सब जिंस आनी रखिथिले ये रस पितल सामान सब आज्ञा केतल आठू पैसा पतर टी सुविधा हेले आनिगिरी गोटे गोटे सामान झीर बाहर तो फाल्गुन मास अष्टमी नवमी जोग आ टंका 20,000 काली राति आनी रखी लुगापटा गंथा झीर सामग्री सबू सबू रखी आज्ञा सुना टी चेन गोटे टंका करेंगे झीर बाहागर किभली हम से नहीं चिंता लगी से लगी तो चिंता आज्ञा कौन करी मु तो गरीब लोक आज्ञा 4 झील कपड़ा पटा हकाड़े खा पी करुचु कौन करी कि झील जीव बोली भावुची आज्ञा टे। वर्तमान जो देखिले किछि भी जो खोजुले बहुत समय धरी किछि मिलिला कि आपन किछि ना गोटे 5 पैसार मध्य सामान नहीं सब तो जो ही धुआं तो आहरी बाहर देखु जो पोड़ी पितल रस सबू निश्चित भाव जहाँ भी शुणुले स्वास्तिका सबू पोड़ी नष्ट हो जाती। देखो विप्र सेठी जी रही स्त्री वर्तमान से जो अंगार धुआं किसी मिल काले किसी बंची जाइथिबो से नहीं मध्य से यही जो धुआं मध्य भी से साउंटुंट किसी काले जदि रही किसी सामग्री जो सामग्री पूर्वर किणी रखी से सामग्री भितर किसी जदि बंचीज से किसी पाइबे बोली से आशा रखिंट। कारण गोटे स्वप्न थिला केवल विप्र सेठी 4टी झील रही से 4टी झील मध्य गोटे झीर बाहागर करेंगे बोली स्वप्न देखी से स्वप्न को आखि आगे रखी समस्त जिनस किणी प्रस्तुत रही आपड़ देखुए से जो विप्र सेठी स्त्री वर्तमान से धुआं काले किसी मिलଯିव बोली आशा रखी देखुले कौन कहे माँ के समय किसी मिलला कि आपण को जो किसी समय किसी मिलनी झील सब जिनस रखी रस पितल पेढ़ी हालमरा जिनस पत्र सब कर रखी सुना रखी टंका 20,000 रखी आज्ञा कि ना सब जली पाउंस हो सब जौ हो कि निया वर्तमान भी लिभिनी एबे भी धुआं बाहर डर लगुनि कि जो तथापि डर लगुच कौन थी पर कौन बाहर पर आम खोजुचु कि मिलने आमदी आमदी हईराण हो मला नक तो बिल ना बाड़ी ना कि ना नथिला नक आम गरीबी नक झील 4टा
निश्चित भाव देखु बर्तमान भी एठारू निया लिभि नाई जो विप्र सेठी स्त्री जी रही सेठारे काले किसी बंची जाइए खोजार लगी केवल ये तो रही विप्र सेठी झीर बाहाघर पाई स्वप्न देखी किंतु केवल आंकरी ना ये अनेक जो 26टी बखरा जो पड़ी अनेक लोकंर अनेक स्वप्न रही जो निजर गोटे कुड़िया जो रही से स्वप्नर घर भितर वर्षकर आहार रही जिते धान अमल पर धान को मध्य आनी घर भीतर रखिते घरर जो वर्षकर आहार कहवा जो घरर जहाँ भी आसबाब पत्र समस्त जिनस आनी रखिते किंतु आपड़ देखिपे किसी भी ना आउ गोटे देखु परिवार सी घरे सकाळे नथिले किंतु से परिवार समस्ते एबे भी किसी खोजी बाहर करने चेष्टा कर कारण एठारे तांकर किछि रहितला सुना गहना रहितला काले से किछि सुना गहना मिल जिवो बोली आशा रखिचंती से आशा को आखि आगे रखी खोजा खोजार देखा मिलूँ कौन कहे माँ आप खोजिले किसी जिनस मिलला कि आप किसी मिलनी ये खंडे पांजुलु आगे मिली रूपा पांजुलु माली गोटे रखी तुलाखिया माली पांजुलु 2 हल रखी झीर हलदी मोर हलुडी आ टंका थिला 20,000 25,000 हम आमर ए अड़ाणी बिकिकी आनी रखी सब किसी पैसा किसी भी बाहर नहीं कि मिलूनी कौन करूँ आज्ञा निश्चित भाव स्वास्तिका देखु जो भाव पोड़ी अंगार हो जाठारू जहाँ भी मिले तांको को गोटे बहुत बड़ भली लगे कारण एठार रही जो सुना गहना रही से सुना गहना बर्तमान पोड़ी नारखार हो जाइए पाउंस हो जाइए किंतु यही जो महिला जनक शुणुले से केवल मिली गोटे किसी पुराना पाउंजी और किसी जिन सामग्री मिलबार देखा मिली किंतु गोटे से स्वप्न रही जो स्वप्नर घर भितर अनेक जिनस रखी एठारे रही चेष्टा करुले किंतु एबे वर्तमान जो निया लगे फल सबू पोड़ी नारखार हो जाइए पाउंस हो जाइए।